तो बैटरी सेल से ऐसी चीज बना देंगे जो कि मार्केट में हजारों रुपए की मिलती है। उसके लिए दोनों बैटरीज पर कट बना देना है और साथ ही साथ 2 इस तरह के स्क्रू ले लेंगे और एक एक कर दोनों स्क्रूज के ऊपर ग्लू लगा देना है और दोनों स्क्रूज को एक एक कर बैटरी के प्लस वाले पॉइंट पर चिपका देंगे और इसे बिल्कुल अच्छे से ही चिपकाना। अभी एक इस तरह की कॉपर वायर ले लेनी है और इस वायर को चाकू या फनर की मदद से आगे से छील लेना है। छीलने के बाद इसके दोनों सिरों को कुछ इस तरह से दोनों तरफ से मोड़ देंगे, जो कि कुछ इस तरह से दोनों तरफ से गोल शेप में मुड़ना चाहिए और बैटरी को लेकर इसके माइनस वाले पॉइंट पर ग्लू की मदद से चिपका देंगे, जो कि कुछ इस तरह से दिखेगा। अब सेम इसी तरह से दूसरे वाले को भी चिपका देना है। अभी फाइनली आपका 90% काम हो चुका है। अभी ये दोनों को टच करने पर स्पार्क करेगा और इसकी टेस्टिंग के लिए 2 कैसे भी कॉइन्स ले लेने हैं। अभी फाइनली में आपकी मिनी स्पॉट वेल्डिंग मशीन बनकर रेडी है, जो कि काफी अच्छे से काम करती है।